بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون، آواز آ رہی ہے سب کو؟ جی میری وعلیکم السلام. جی سر. آج کا ہمارا ٹاپک بڑا آسان سا ٹاپک ہے، پاپولیشن ایکسپلوژن. پاپولیشن جو ہے اس کا سائز یا یہ کس طرح ایک ایسٹ ہے یا کس طرح ایک لائبلٹی ہے. دس ڈسکشن ہیز بین گوئنگ آن سنس سینچریز. ہم دیکھتے ہیں ماڈرن ورلڈ میں کہ یوزلی یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ جو برٹش رابرٹ ملتھس تھا، سم آف یو ہو ہیو اسٹڈیز جغرافی اور سوشیولوجی دے وڈ بی اویئر ود دا تھیری آف رابرٹ ملتھس. اس نے یہ تھیری دی تھی کہ جو پاپولیشن ہے جس طرح وہ انکریز کر رہی ہے، اس طرح ریسورسز جو ہیں وہ اسی پیٹرن سے نہیں بڑھ رہے، تو اٹ وڈ الٹیمیٹلی لیڈ ٹورڈز وار اور کمپٹیشن فار دا ریسورسز اور بہت سارے اس ہیلتھ پرابلمز ہوں گے، سوشو اکنامک پرابلمز ہوں گے اس سے. تو نارملی اٹ از کنسیڈرڈ دیٹ دس تھیری آف رابرٹ ملتھس واز دا برتھ آف دس ریئلائزیشن دیٹ ا بگ پاپولیشن از ا تھریٹ فار ا اسٹیٹ اینڈ ا سوسائٹی. لیکن اس سے پہلے بھی اس کے بارے میں بات ہوئی، مثلاً ایرسٹوٹل اینڈ پلیٹو دے بلیوڈ دیٹ دا سائز آف اسٹیٹ شوڈ بی مینیجیبل، اور جو پلیٹو اینڈ ایرسٹوٹل تھے دے ور انفلوئنسڈ بائی پائتھاگورس، اینڈ میتھمیٹیکلی انہوں نے 5040 یہ فگر دیا کہ اگر اسٹیٹ کا سائز یہ ہو تو وہ اسٹیٹ اسٹیبل ہوگی. اینڈ آفٹر دیٹ تھرو آؤٹ ڈفرنٹ اسٹیٹس کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے ہمیشہ پاپولیشن کو ایک ایسٹ سمجھا، بیکاز ان اسٹارٹ دیر واز نو اینی سچ کانسیپٹ آف ماڈرن نیوکلیئر وارفیئر. سو فرام دا پوائنٹ آف ویو آف ڈیفینس آف اے اسٹیٹ اٹ واز آلویز دا بگر نمبرز دیٹ میٹر. تو اگر زیادہ لوگ ہوں گے کسی اسٹیٹ میں تو دے وڈ ڈومینیٹ ادرز، اینڈ it would be good for the defense of the state. That is what created the difference between Athens and Sparta. Ke jo Spartans the, they were militarily and physically stronger and more disciplined than Athens. Aur wahan pe jo concept of polygamy tha, that was encouraged because of this increasing numbers. So one criteria was for one reason for this the concept of polygamy wo ye bhi tha ke zyada jo hai wo tribe jo hai aapka, even if we move beyond the Greek city states, تو اگر آپ کا جو ہے وہ ٹرائب اس کا سائز بڑا ہوگا تو دیٹ وڈ ڈومینیٹ ادر ٹرائبس. اینڈ الانگ ود دا کنسیپٹ آف مور نمبرز اینڈ بیٹر ڈیفینس، ایسے لوگ تھے جنہوں نے ہمیشہ یہ سوچا کہ زیادہ جو تعداد ہوگی اگر لوگوں کی تو دیٹ وڈ کریٹ پرابلمس. ون آف دیم واز روسو ایز ویل. اگرچہ جو روسو کی تھیری ہے، جو اس نے ایک کنسیپٹ آف سوشل کنٹریکٹ کا جو اس نے کنسیپٹ دیا، دیٹ از اباؤٹ دا اوریجن آف اسٹیٹ. اس نے کہا کہ سوسائٹی لوگوں کے درمیان ہے اور سوورن کے درمیان، یا جو ہیڈ آف دا اسٹیٹ جو انہوں نے چنا اس کے درمیان کانٹریکٹ ہوا، اور انہوں نے اپنے سارے رائٹس سرنڈر کیے اور کچھ رائٹس جو ہے وہ ریٹین کیے. لیکن وہ رائٹس سرنڈر کرنے کی نوبت تب آئی کہ پہلے جب ہم جس ود آؤٹ اسٹیٹ جب رہ رہے تھے، اسٹیٹ آف نیچر میں، جب دیر واز نو کنسیپٹ آف اسٹیٹ، تو وہ بڑی پیسفل تھی. بٹ دیٹ واز دیٹ دوز پیسفل کنڈیشنز ور الٹیمیٹلی changed with the conditions where everyone was fighting against everyone, and that was because of the conflict for the resources, conflict for the land. When this concept of mine and thine for the land resources came between the people, so this was the birth of inequality, socio-economic inequality between different people, and the birth of conflict. So this inequality and competition for the resources created inequality and conflict between different people, which ultimately created conflicts, which demanded a state, a powerful sovereign, to enforce laws and maintain peace. So this, both of these concepts have been hand in hand together over the march of humans from their initial lives on the planet to the modern life. Lekin maujooda halaat mein hum dekhte hain, kyunki the concept of war has transformed, and the resources, although the resources on the land are not depleting on the pattern that Robert Malthus predicted, but still population is considered to be the one of the major threats to the development of a state. Aur aap sab badi achhi tarah waqif hain un tamam cheezon se jin se hum population ko relate kar sakte hain, ki ye wo cheeze hain ki jinki wajah se population explosion jo hai, population bump jo hai, ye jo hum baby boom ka word use karte hain, that is basically that started that was popularized in United States. So that there was a time period jab USA ki population mein bahut rise hua, to usko fir baby boom kaha jata hai, and sometimes population explosion is also synonymously used with the population baby boom. So this ticking bomb is creating more and more problems for the modern states, because the concept of defense has transformed. Ab numbers matter nahi karte itna, because the concept of traditional warfare has changed,
एंड इट हैज बीन शिफ्टेड टुवर्ड्स द न्यूक्लियर वॉरफेयर एंड मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ वॉरफेयर. तो अब वो जो एक बचा था, एक जो मेजर एक बात थी कि किसी रियासत के लिए, किसी स्टेट के लिए जो तीन बातें हैं जिस वजह से पॉपुलेशन एक एसेट समझा जाता है. इट इज कंसिडर्ड टू बी अ सिंबल ऑफ नेशनल प्राइड एंड नेशनल ऑनर कि एक रियासत इतनी बड़ी है, उसकी तादाद सबसे ज्यादा है. और ये कोई आम बात नहीं थी. इट वॉज वन ऑफ द मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स फॉर सुपरियॉरिटी, फॉर ऑनर, फॉर पावर एंड फॉर एवरीथिंग ऑफ अ ट्राइब और अ स्टेट. लेकिन अब एक चीज वो खत्म हो गई. दूसरा, नेशनल डिफेंस के लिए इसको अच्छा समझा जाता था, वो चीज खत्म हो गई. और तीसरा, जो जो एक तीसरी बात थी कि नेशन मेकिंग, नेशन बिल्डिंग के पॉपुलेशन जो है ये तो एक डेवलपमेंट के लिए सोर्स है. द मोर द पीपल, द मोर वर्किंग हैंड्स, द मोर हेड काउंट्स, द मोर डेवलप्ड दैट स्टेट वुड बी. तो अब जो वो डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट है वो भी चेंज हो गया. तो अब इट इज अ जनरल कंसेंसस कि पॉपुलेशन जो है एक डिवाइडेंड या एक एसेट नहीं बल्कि एक लायबिलिटी है, एक थ्रेट है. तो इससे पहले मैं आपको कुछ बिफोर वी मूव टुवर्ड्स द कॉजेज ऑफ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन इन पाकिस्तान, आई वुड लाइक टू राइट अ फ्यू स्टैटिस्टिक्स. आप सबसे पहले वो लिख लें और फिर बताऊंगा कि आप उनको यूज कहाँ करना है. सो लेट्स राइट सम बेसिक फैक्ट्स. जी कामरान, व्हाट्स योर क्वेश्चन? सर एक रिक्वेस्ट थी, अगर आप साथ सोर्स भी मेंशन कर दें तो वो ज्यादा बेहतर नहीं रहेगा, जिस जिसका है या जहां से डाटा ये हमने लिया है वो. देखो मैंने बस एक ना सैंपल के तौर पे आपको कुछ चीजें लिखवाता हूँ. ये अगर पार्क फेयर करंट अफेयर्स का या किसी और ऑप्शनल का लेक्चर होता तो मैं आपको चंद चीजों पे कह देता कि ये ऑल इन ऑल है. लेकिन इसके लिए मैं आपको इस वजह से भी रिस्ट्रिक्ट नहीं करता कि आपके पास बहुत से सोर्सेज हैं. आप वो उसको क्या कहते हैं, UNDP की रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं, आप IMF की रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं, आप वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं, आप इकोनॉमिक सर्वे पढ़ सकते हैं, आप इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक की रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं, आप ग्लोबल रिस्क इंडेक्स पढ़ सकते हैं, अलॉन्ग विद दैट आप पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स पढ़ सकते हैं, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट कमीशन के रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं. तो आपको द लिस्ट इज रियली एग्जॉस्टिव. आपको कहीं से भी कुछ अच्छा मिले और जितना आप मैनेज कर सके आप करें. और मैंने तो यूजुअली, क्योंकि मैं थोड़ा बहुत ही पढ़ सकता होता हूं, तो मैं आर्टिकल्स वगैरह से देख लेता हूं चीजें. जी ठीक है सर, थैंक यू. सबसे पहली बात कि हम जो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, तो ये पॉपुलेशन एक्सप्लोजन या ओवर पॉपुलेशन जो हम वर्ड यूज करते हैं, ओवर पॉपुलेशन का लफ्ज का मतलब ये है, आपको क्लियर होना चाहिए कि जमीन की जो जो लैंड के जो रिसोर्सेज हैं वो सस्टेनेबल नहीं रहे अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन फॉर कैटरिंग द नीड्स ऑफ एवरी पर्सन दैट एड्स इनटू ग्लोबल पॉपुलेशन. तो एट दैट पेस जो लैंड के जो रिसोर्सेज हैं वो सस्टेनेबल नहीं रहे और वो कम हो रहे हैं. दैट इज व्हाई वी कॉल इट ओवर पॉपुलेशन. So how this these soaring head counts are creating problems for states? Let's wait through some facts. ये बल्कि आप लिख लें, मैं साथ में mention करता जाता हूँ, बाकी बोल देता हूँ जो चीज लिखने वाली है. पाकिस्तान की population 1950 में, right after its birth, 1950 में जो पाकिस्तान की population थी, that was 33 million. And our rank in the world was 14th. And currently, 14 से हमने ये कितना तेजी से सफर किया. Currently, Pakistan is 5th most populous. इससे पहले हम ये मेरे ख्याल से 17-18 तक तो कुछ 6th ही थे, लेकिन we have recently crossed Brazil. तो अब हम 5th most populous country हैं. In terms of land area, Pakistan जो है वो, in terms of land area, Pakistan is at 34th number in the world, which is 0.6% of total world area. अब ये mention करना इस वजह से जरूरी है कि आप देखें कि land के हिसाब से पाकिस्तान कोई बड़ा मुल्क नहीं है. हमने ये distinction या ये dichotomy है ये बताना इस वजह से जरूरी है कि इधर से हम इतने छोटे हैं कि दुनिया में हम 34वें नंबर पे हैं और population हमारी 5th most है, तो हम इतने लोगों को कहाँ ले जाएंगे. That is why that is going to create problems, especially for residents. मैं mention कर रहा था कि बहुत सारे जो लोग हैं वो population को asset भी consider करते रहे हैं और इसको threat भी consider करते रहे हैं. तो आप देखें कि जब आप इसके impacts में बात करेंगे तो हम competition for the resources की बात करते होते हैं. ये चलें land वाला लिखा, इसको हम अभी discuss कर लेते हैं कि आप ये वाले facts जहाँ भी आपको मुनासिब लगे, जहाँ भी आपका argument support कर रहा हो तो आप इनको वहाँ use करें.
तो ये कंपटीशन फॉर द रिसोर्सेज इनसाइड अ स्टेट इज स्टिल अनदर थिंग, एंड इफ दिस कंपटीशन फॉर द रिसोर्सेज इज क्रिएटिंग ग्लोबल वॉर्स, वॉर्स दैट इनगल्फ होल ऑफ द कंटिनेंट्स, दैट इज समथिंग इवन डिस्टर्बिंग एंड इवन डेंजरस. And the same argument for need of land was used by some of the most mad men in the history. Joseph Stalin, Benito Mussolini and Hitler, their concept of Lebensraum. Yes, spellings, dekh lijiyega, I am not sure about it. Ye jo Hitler ne jo concept diya, iska matlab hai living space. That we need living space. Aur ye living space ki baat karke usne pure Europe pe attack kar diya, and he had even designs to move towards Asia. That is why he attacked Russia. Also, Russia was considered to be a European country. Lekin Russia ke baad, agar Russia ko control kar liya hota usne, haan, theek hai. Agar usne Russia ko control kar liya hota, to the next destination would obviously be Asia. Wo jo Russia ke niche countries hain, wahan move karta ro. To ye jo living space hai, ke humare paas zameen thodi, humne kahin to jana hai. तो जो बाकी स्टेट्स जो हैं, जब वो अटैक करती हैं दूसरे कंट्रीज के ऊपर, तो हम क्यों ना करें. और वैसे भी हम तो सुप्रीम रेस हैं, तो हमें तो रूल करने का राइट भी है. तो वी आर आर्यंस, तो हमें रूल करने का राइट, एंड वी नीड लिविंग स्पेस. और दिस इज हाउ इट लेड टू इंटरनेशनल वॉर्स, नॉट ओनली द मेयर द कंपटीशन फॉर रिसोर्सेज दैट वी यूजुअली मेंशन इन द इंपैक्ट्स ऑफ पॉपुलेशन. एंड मसोलिनी, फॉर हिम हिटलर वॉज हिज मास्टर, एंड जो है वो उसने उससे बड़ा सीखा, और उसने भी इसी किस्म की पॉलिसी बनाई और ग्लोरीफाई वॉर को इसी वजह से किया उसने अपनी तरफ से. एक्सक्यूज मी, ये इलेक्ट्रिसिटी में थोड़ा इशू हो रहा है, मैं जरा सेट कर लूँ एक मिनट. Sorry for the disruption. तो इससे हमने समझा कि लैंड जो है वो अगर हमारे पास लैंड थोड़ी और पॉपुलेशन उस हिसाब से राइज कर रही है तो दैट कैन बी अ वेरी सीरियस प्रॉब्लम. उसके बाद आपको पता होगा कि जो हमारा ग्रोथ रेट है, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, वो 2.4 है, एंड ये जो है वो काफी हाई है, अमंग हाईएस्ट है अदर देन अफ्रीका. उसके अलावा अगर आप ग्लोबली बात करें, क्योंकि ये ऐसे सिर्फ पाकिस्तान के परस्पेक्टिव से नहीं पूछा जाएगा, ग्लोबल पॉपुलेशन जो है वो 7.8 बिलियन, जिसको आप, क्योंकि ये बहुत एग्जैक्ट एस्टिमेट्स नहीं होते, तो आप इसको रफली 8 बिलियन कह सकते हैं. जो ग्लोबल पॉपुलेशन है वो 8 बिलियन है इस वक्त, एंड 80 मिलियन जो न्यू लोग हैं वो एड हो जाते हैं हर साल. सो 80 मिलियन पीपल आर एनुअली एडेड इन द वर्ल्ड पॉपुलेशन. पाकिस्तान की फिर आप पॉपुलेशन के ट्रेंड्स देखें, इसको मैं रेज कर दूं, सिंस 1991, मतलब जो हमारा 17 से पिछला सेंसस था उससे लेके अब तक पाकिस्तान की पॉपुलेशन डबल हुई है. So this is dramatic increase. अगर इस तरह हमारी पॉपुलेशन डबल से डबल होती गई और ये जो आने वाले दो डेकेड्स हैं
उनमें अगेन डबल हो गई और तकरीबन 403 मिलियन तक पहुंच जाएगी, जो कि अब रफली जो है वो 207 मिलियन जब मेजरमेंट हुई थी सेंसस की तब थी 17 में, उसके बाद फिर अब जो हम न्यूज़पेपर में जनरली देखते हैं वो 210 देखते हैं और कहीं पे तो 220 तक भी देखते हैं, तो ये 403 मिलियन तक हो जाएगी। एक आपने ये केस जिस 1991 से ये डबल हुई है, फिर सिंस 1900 जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है ये ग्लोबल एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, मैं साथ में मेंशन कर रहा हूँ कि कोई फैक्ट ग्लोबल है या स्पेसिफिक टू पाकिस्तान है, तो जो ग्लोबल एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो भी मोर देन जो है वो डबल्ड हो गई है। ग्लोबल लाइफ ग्लोबल एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी हैज बीन मोर देन डबल्ड सिंस 1900। देन WHO के जो, हाँ एक ये भी था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, आप लोग ये जो रिपोर्ट्स जब पढ़ा करते हैं तो इस तरह देखा करें कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन रिपोर्ट्स अबाउट अबाउट पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज और अबाउट वाटर क्राइसिस ऑफ पाकिस्तान और अबाउट वुमेन एम्पावरमेंट, जिसकी भी वर्ल्ड बैंक IMF, अब यहाँ पे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की आप रिपोर्ट्स पढ़ सकते हैं पॉपुलेशन के बारे में, और आपका इकोनॉमिक सर्वे ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें आपको बहुत रेलेवेंट फैक्ट्स मिलते हैं, तो इसको तो आपने कभी छोड़ना नहीं है। और इकोनॉमिक सर्वे में भी उसकी जो पहली 20 पेजेस की, यूजली 20 से 30 पेजेस की रिपोर्ट होती है एग्जैक्टिव समरी, तो आप सबको अजबर होनी चाहिए, उसमें उसने पूरी इकॉनमी का ओवरव्यू दिया हुआ होता है, जो कुछ हुआ है, जो क्या, जो भी आपके जरूरी रेलेवेंट फिगर्स हैं तो उसका जो है उसने ओवरव्यू दिया होता है। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के एस्टिमेट के मुताबिक 214 मिलियन विमेन, ये जो डेवलपिंग कंट्रीज की 214 मिलियन विमेन है वो प्रेगनेंसी को अवॉइड करना चाहती है, दे वॉन्ट टू अवॉइड प्रेगनेंसी। एक एस्टिमेट, ये फिगर जरा पुराना है, मतलब ये तकरीबन 2014-15 में ये रिपोर्ट आई थी कि इस वक्त दुनिया की जो तकरीबन हाफ औरतें हैं वो प्रेगनेंसी जो है वो अनवांटेड बर्थ्स होती हैं, उनकी अनवांटेड प्रेगनेंसी है। तो ये जरा लेटेस्ट फिगर्स हैं, 214 मिलियन डेवलपिंग कंट्रीज में जो वुमेन है वो प्रेगनेंसी चाहती नहीं है, दे डू नॉट वॉन्ट प्रेगनेंसी बट दे डू नॉट यूज कंट्रासेप्टिव्स, प्रेगनेंसी चाहती भी नहीं है लेकिन कंट्रासेप्टिव्स का यूज वो नहीं करती, तो इसमें आप मतलब जो प्रिवेलेंस है कंट्रासेप्टिव्स की उसमें ये बात कहीं भी मेंशन कर सकते हैं। पाकिस्तान की पॉपुलेशन ये 30 इयर्स में, अपकमिंग 30 इयर्स में डबल होगी और पाकिस्तान का ही जो पाकिस्तान की जो एनुअली पॉपुलेशन, जैसे हमने ग्लोबली देखी, हमने कहीं ग्लोबली लिखा ये फैक्ट 80 वाला एक फिगर हमने लिखा था, 80 मिलियन पीपल जैसे ग्लोबली वर्ल्ड पॉपुलेशन में ऐड होते हैं, जैसे पाकिस्तान में माशाल्लाह 4.4 मिलियन पीपल पाकिस्तान में एनुअली ऐड होते हैं, फिर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात, हम जब इंपैक्ट्स की बात कर रहे होंगे तो आप देखें कि ए फैमिली having one fewer child, ये क्या कर सकती है, ये reduce कर सकती है emissions 58.6 tons of CO2। आप देखें कि क्लाइमेट चेंज के ऊपर और ये annually एक साल में जितनी ग्लोबली CO2 की emissions होती हैं, अगर एक फैमिली जो है ना सिर्फ एक बच्चा कम कर दे, जो ये अब चीज़ मैयर कैसे की गई है कि जो ग्लोबल एवरेज है, जो पॉपुलेशन राइज की ग्लोबल एवरेज है उस हिसाब से देखा गया कि अगर एवरेज इतनी है तो CO2 की इमिशन इतनी होती हैं, अगर एक बच्चा कम हो जाए तो 58.6 टन्स ऑफ CO2 जो है वो कम हो जाएंगे एनुअली, इसकी जो इमिशन है CO2, तो दैट इज़ अ मैसिव थिंग, क्लाइमेट चेंज के ऊपर इतना बड़ा इसका इम्पैक्ट हो सकता है। ये स्टडी हुई 2017 में वाइन्स एंड निकलस नामी कोई ऑर्गेनाइजेशन है या शायद ये रिसर्चर हैं। अब आप देखें कि चूंकि आप लोग अल्टीमेटली पॉपुलेशन को एज ए थ्रेट पोर्ट्रे करना है, तो उसमें आप जो है वो वाटर आपके पास, उसका आपके पास फिगर जरूर होना चाहिए पर कैपिटा, पर कैपिटा जो वाटर अवेलेबिलिटी है वो हमारे पास अब नियरली 1000 है, जो कि अब इस वक्त मजीद कम हो चुकी है। WYNES, Vines and Nicholas,
ये अराउंड 1000 है मीटर क्यूब, और ये शायद इससे भी 19 में इससे भी कम थी। इस वक्त गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसीज की वजह से ये थोड़ी सी बेहतर होकर मेरे ख्याल से 1000 पे मेंटेन हुई है। तो जो हमने कहा कि 30 ईयर्स में पाकिस्तान की पॉपुलेशन जो है वो आप उसको 30 ईयर्स कह लें या 2050 तक कह लें, 2050 तक पॉपुलेशन जो है हमारी पाकिस्तान की वो 400 मिलियन हो जाएगी। ये बात हमने पहले कर ली। मरियम, ये पर कैपिटा वाटर अवेलेबिलिटी है, हमने लिखना था ना कि वाटर अवेलेबिलिटी पाकिस्तान के पास, जो एक बंदे के लिए जो हमारा अवेलेबल वाटर है, एक बंदे के लिए कितना पानी बचा है ये है। तो वो हमारे पास सिर्फ 1000 मीटर क्यूब रह गई है, जो कि थ्रेश होल्ड है, जिससे नीचे किसी भी कंट्री को वाटर स्कार्स कह दिया जाता है। इससे नीचे हम जैसे द मोमेंट वी स्टेप बिलो दिस थ्रेश होल्ड, तो हम वाटर स्कार्स कंट्री कंसिडर होंगे। और फर्टिलिटी रेट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान में जो एक खातून जितने बच्चे पैदा करती है, तो वो उसकी जो एवरेज है वो है 3.5। तो ये इन दोनों चीज़ों में आपने डिस्टिंक्शन क्रिएट करना है कि हमारा पॉपुलेशन ग्रोथ रेट क्या है, वो 2.4% मैंने लिखा है आपको, और जो फर्टिलिटी रेट है कि एक खातून के बच्चे कितने होते हैं, तो वो 3.5 है, जबकि जो साउथ एशियन एवरेज है वो 2.4 है। तो हमारा वैसे ही जहाँ जो कि पॉपुलेशन का बिगेस्ट क्लस्टर है इन द वर्ल्ड, उस क्लस्टर में माशाल्लाह से फिर मजीद हमारा जो फर्टिलिटी रेट है वो ज़्यादा है। और इसमें मेरे ख्याल से ये ऐसी कोई बात नहीं है कि हमारे मतलब हमारे वेमेन में और बाकी रीजन्स के वेमेन में कोई डिफरेंस है, इनकी कोई हेल्थ में डिफरेंस है। उसकी रीज़न यही है कि यहाँ पे अवेयरनेस नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट ए जो है वो एक औरत ज़्यादा बच्चे पैदा कर रही है यहाँ पे, इस वजह से यहाँ का फर्टिलिटी रेट जो है वो ज़्यादा है। सो उसके अलावा फिर एक और चीज़, ये जो इम्बैलेंस है बिटवीन बर्थ एंड डेथ रेट, पहले क्या होता था कि एक डिजीज आती थी जिससे पूरे का पूरा कंटिनेंट रेज हो जाता था, ये सिंपल जो जब तक वैक्सीनेशन नहीं हुई थी, दिस हैपेंड इन इन साउथ अमेरिका, इन द होल कंटिनेंट ऑफ अमेरिका, जब इनका कॉन्टेक्ट हुआ अमेरिकन्स का, यूरोपियंस का एंड नेटिव अमेरिकन्स का, तो उनके वहाँ पे वार हारने के और यूरोप की वहाँ पे सुप्रीमेसी की सबसे बड़ी रीज़न इनकी मिलिट्री सुपरियॉरिटी नहीं थी, बल्कि जो डिजीजेज थी जो यूरोपियंस से उनको लगती थी, जिसके लिए साउथ अमेरिकन वहाँ के जो नेटिव थे, जो कि अमेरिकन थे, सॉरी नॉट साउथ सदरन, पूरे अमेरिकन कंटिनेंट में वो वैक्सीनेटेड नहीं थे, दे डिड नॉट हैव इम्यूनिटी फॉर दैट, तो उससे पूरा कंटिनेंट वाइप हो जाता था। लेकिन अब वो ट्रेंड नहीं रहा कि जितने लोग पैदा हो रहे हैं उतने मर भी रहे हैं। दिस ह्यूज इम्बैलेंस बिटवीन द बर्थ रेट एंड डेथ रेट, अब पाकिस्तान में जो है वो जो बर्थ रेट है, बर्थ रेट इन पाकिस्तान, ये मैं साथ साथ मेंशन कर रहा हूँ कि ग्लोबल है या पाकिस्तान, 27.7 per 1000 पीपल, और जो डेथ रेट है दैट इज 7.228 per 1000। सो देयर इज अ ह्यूज इम्बैलेंस बिटवीन द बर्थ रेट एंड डेथ रेट, व्हिच इज वन ऑफ द बिगेस्ट कॉजेज फॉर पॉपुलेशन, फॉर दिस अनब्रिडल्ड पॉपुलेशन ग्रोथ। अब इसकी कुछ इम्प्लीकेशंस हम देखते हैं कि ये इतनी बड़ी जो पॉपुलेशन, सो वी वर टॉकिंग अबाउट द इम्बैलेंस बिटवीन द बर्थ रेट एंड डेथ रेट, तो उससे भी हमें पता चला कि पॉपुलेशन जो है वो वाकई इट इज इंक्रीजिंग ऑन अ ड्रामेटिक अलार्मिंग रेट। अब इसकी कुछ पॉलिसी इम्प्लीकेशंस, अगर इसी रेट पे बढ़ती रही तो एक एस्टिमेट के मुताबिक पाकिस्तान वुड नीड 117 मिलियन जॉब्स एंड 19 मिलियन हाउसेस, 85,000 प्राइमरी स्कूल्स। ये कब का एस्टिमेट है? ये सिर्फ नेक्स्ट डेकेड्स का एस्टिमेट है। ओके, सो ये पाकिस्तान को 117 मिलियन जॉब्स चाहिए, 19 मिलियन हाउसेस चाहिए, 85,000 प्राइमरी स्कूल्स चाहिए, और ये सिर्फ जो अपकमिंग 2 डेकेड्स हैं ये उसकी हमारी नीड है। मतलब जब तक हम रफली 400 मिलियन पे पहुंच जाएंगे इस फिगर पे, तो उस वक्त हमें हमें एटलीस्ट इतनी जॉब्स हाउसेस और प्राइमरी स्कूल्स की ज़रूरत होगी। सो वी सी के इससे कितने मसाइल पैदा होंगे।
ایک مزید تھریٹننگ تھنگ، الارمنگ تھنگ، وہ یہ ہے کہ آفٹر 100 ایئرز، جب پاکستان اپنا 100 ایئرز کا ہو جائے گا، پاکستان آفٹر 100 ایئرز آف اٹس کریشن، صرف جو پنجاب کی پاپولیشن ہے، دا پاپولیشن آف پنجاب وڈ ریچ 210 ملین. جو پاکستان کی اب پاپولیشن کا فگر ہے، اس پہ صرف پنجاب کا ایک پروونس پہنچ جائے گا. دیٹ از آلریڈی دا موسٹ پاپولیٹڈ، دا موسٹ پاپولس پروونس آف پاکستان. پھر ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق 30% آف جو گرلز ہیں دے آر میریڈ ان بٹوین دا ایج آف 16 to 22. سو دس آپ اس کو جو ہے وہ ارلی میرجز میں یوز کر سکتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ 16 to 22 تک تو میرے خیال سے یونیورسٹی بھی کمپلیٹ نہیں ہوتی. تو جو یونیورسٹی گوئنگ ایج ہے، مطلب جو ہے وہ ایف ایس سی کے بعد یا اس ایج کی بات کر لیں کہ 16 to 22 کی ایج میں 30% جو بچیاں ہیں ان کی شادی ہو جاتی ہے. تو یہ جو ارلی میرج ہے، اس یہ بہت بڑا ایک فیکٹر ہے. اور ویسٹ میں امنگ ادر تھنگس، وہاں ایک ٹرینڈ ہے کہ وہاں لوگ پہلے سیٹل ہوتے ہیں، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوتے ہیں، اینڈ دے کنسیڈر کے اس ایج کے جو، یہ ڈیبیٹیبل چیز ہے، لیکن اس ایج کے جو ڈیسیجنز ہیں وہ کوئی اتنے میچور نہیں ہوتے. تو یو شوڈ آلویز بی سلیکٹیو اباؤٹ یور پارٹنر، لائف پارٹنر، اور وہ بڑا دیکھ بھال کے یہ چیزیں کرنی چاہیے اور ویٹ کرنا چاہیے. تو اس کے امپیکٹس کیا ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن اس ارلی میرج سے ہوتا کیا ہے کہ آپ جب اتنی چھوٹی ایج میں بچیوں کی شادی کر دیتے ہیں، تو وہ ان کی جو چائلڈ بیئرنگ کیپیسٹی ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور اس وجہ سے پھر وہ یہ جو 5 to 7 تک کے فگرز ہیں وہ اسی وجہ سے ہیں. اگر لوگ شادی ہی جو ہے وہ 25-30 میں کریں تو 40s تک 45 تک ان کی ویسے ہی بس ہو جاتی ہے. تو ایک یہ فگر ہے جو ارلی میرجز ہیں، اس میں آپ اس کو مینشن کر سکتے ہیں. ون مور، اس سے زیادہ نہیں. اگر اب یہ جو ورلڈ پاپولیشن کی ہے، کہ اگر ورلڈ پاپولیشن اسی پیس پہ کنٹینیو رہی، پاپولیشن انکریز جو ہے، تو 50% آف ورلڈز وائلڈ لائف اسپیشیز دیکھیں، یہ جو وائلڈ لائف اسپیشیز کی بات کرتے ہیں نا، دس از ناٹ جسٹ کہ ہم نے جو ہے وہ جانوروں کا یا باقی جو اسپیشیز ہیں ان کا زندہ رہنے کا حق ہے، یہ صرف اس وجہ سے نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا پرفیکٹ جو ہے وہ ایکولوجیکل بیلنس مینٹین کیا ہوا ہے تھرو ڈفرینٹ. اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز بیکار نہیں بنائی. تو یہ ایک پوری فوڈ چین چلتی ہوتی ہے. تو ایک خاص علاقے کی ایکالوجی کے لیے ہر چیز کا جو ہے وہ ایک نیچرل، اس کی ایک خاص تعداد میں ہونا ضروری ہے. تو جب بھی یہ ایکولوجیکل بیلنس جب ڈسٹرب ہوتا ہے، جب بھی کوئی ایک پرٹیکولر اسپیشی، چاہے وہ درختوں کی ہو چاہے وہ جانوروں کی ہو، وہ جب کم ہوتی ہے تو اس سے بھی ایکولوجیکل بیلنس ڈسٹرب ہوتا ہے. اینڈ الٹیمیٹلی دیٹ از ریلیٹڈ ٹو دا آر کلائمیٹ چینج اینڈ فوڈ سیکورٹی اور اس طرح کی چیزیں.
जी, ये जो वाइल्ड लाइफ का था, ये इनको फियर ऑफ एक्सटिंक्शन है, नॉट द कंप्लीट एक्सटिंक्शन। और अब काजेज की तरफ आए, सारे लोग अपना इनपुट दें, क्या है काजेज एक पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की। और ये जो काजेज हैं ये ऑलमोस्ट ग्लोबली सेम है, नॉट स्पेसिफिकली टू द पाकिस्तान। कहीं पे आप रिलीजन की बात कर लेंगे, और अगर कहीं पे रिलीजन सपोर्ट नहीं करता तो वहां का कल्चर। लें जी, क्या कहते हैं बच्चे? बड़ी लंबी लिस्ट हो गई है। पॉवर्टी, लिटरेसी, गवर्नेंस क्राइसिस, अनअवेयरनेस अबाउट फैमिली प्लानिंग, इलिटरेसी, अर्ली मैरिजेस, अनएम्प्लॉयमेंट। अली साहब, अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में बताएं। आपका आर्ग्यूमेंट ये तो नहीं है कि ड्यू टू अनएम्प्लॉयमेंट मोस्ट ऑफ द पीपल आर नॉट एंगेज्ड एंड दे आर नॉट कंसर्न अबाउट देयर फ्यूचर और देयर करियर एंड दे हैव नथिंग एल्स, सो दे गेट मैरी अर्लियर एंड दे डू नॉट हैव एनी रिक्रिएशनल एक्टिविटीज। आप ये कहना चाह रहे हैं अनएम्प्लॉयमेंट में? No, sir, it was my mistake. Actually, I thought you were asking for impacts. ओके, आई वॉज आस्किंग अबाउट काजेज ऑफ पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। जी सर, जी सर. ओके, लो लिटरेसी हो गया, इकोनॉमिक मोरबिडिटी, अनअवेयर अबाउट फैमिली प्लानिंग, कंजर्वेटिव माइंडसेट। अब देखें ना, अब इलिटरेसी और ये बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जहाँ पे मैंने अब ये सारे फैक्टर्स लिख दिए। अब आप में से आपने इनमें से कुछ तकरीबन 8 से 9 बेहतरीन फैक्टर्स जो है ना वो सिलेक्ट कर लेने, जिसके लिए आपके पास बड़ा हैंडसम डाटा हो और आर्ग्यूमेंट हो, प्रॉपर आर्ग्यूमेंट्स। मिसाल के तौर पर अनअवेयरनेस जो है, इसमें आप जो है वो इलिटरेसी वाले पॉइंट में इसको शामिल कर सकते हैं, अनअवेयरनेस वाले को। और अगर आपने इसको सेपरेट करना है तो फिर इसमें आपको वो, इसमें फिर सिर्फ यही आएगा कि लोगों को जो है ना वो फैमिली प्लानिंग के बारे में नहीं पता, तो उसमें फिर अगेन आ जाएगा कि गवर्नमेंट का फेलियर है, जिसको हमने इनएडिक्वेट अरेंजमेंट फॉर फैमिली प्लानिंग लिखा, ये बात उसमें आ जाएगी। खैर, कंजर्वेटिव माइंड सेट, फ्रीक्वेंट इंटरेक्शन, ठीक हो गया, इलिटरेसी, अर्ली मैरिजेस, विश फॉर मेल चाइल्ड, रिलीजियस फैक्टर, पॉवर्टी, सोशल एंड रिलीजियस रीजंस। फरहत शाह, आप सोशल एंड रिलीजियस रीजंस जो आपने लिखा, उसके बजाय अगर आप, क्योंकि इस तरह बहुत ब्रॉड हो जाती है बात, आप इनको, और फिर अगर आपने लिखना भी है तो सोशल और रिलीजियस, व्हाई नॉट मेक टू डिफरेंट पैराग्राफ्स ऑन बोथ ऑफ दीज आर्ग्यूमेंट्स। ओके, आपके पास दोनों में बातें करने के लिए बहुत सी होंगी। डिजायर ऑफ मेल चाइल्ड, अल्लाह की मर्जी, ठीक हो गया, ये भी सही है।
religious factors. So this is basically part of religious beliefs. Jodi milani hai, high birth rate, especially in underdeveloped countries, people think that more than more children, there will be more breadwinners. Cheek ho gaya, bilkul theek. So breadwinners, koi baat nahi Ali. Mullahs are against family planning. Ye baat jo hai na wo aap keh lein ignorant ya ill, ignorant keh lein, ignorant religious scholars are misinterpretation of religion. Is tarah baat karke na wo thoda avoid kar lein mullah kehne ki bajaye. Better health facilities, lack of family planning, good health conditions, aisi koi baat nahi hai. Hamari jo health indicators hain wo puri world mein bure hain. हमारे हेल्थ इंडिकेटर्स का तो सत्यानाश हुआ हुआ है. ये कोविड में जो है वो अल्लाह के फजल से बस किसी तरह गवर्नमेंट का अच्छा रिस्पांस रहा और किसी तरह बचत हो गई, वरना हमारे हेल्थ इंडिकेटर्स बहुत बुरे हैं. वो तो अफ्रीका के साथ सर, मैं कहना चाह रहा हूँ, जिस तरह पहले लो हो चुका है और इस वजह क्योंकि हेल्थ कंडीशन बेहतर हुई है ओवरऑल वर्ल्ड में, तो इस वजह से वो पॉपुलेशन ग्रोथ कर रही है. ठीक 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 ओके. अगर हम स्पेसिफिकली पाकिस्तान की बात करें तो फिर नहीं, और वैसे बात करें तो फिर आपकी बात बिल्कुल ठीक है. इलिटरेसी बिल्कुल ठीक, रूट काज है, अर्ली मैरिजेस, लो अवेयरनेस. इकोनॉमिक फैक्टर में आमिर साहब क्या कहते हैं, मोर हैंड्स मोर मनी. ओके. नूर कहती हैं कंजर्वेटिव सोशल नॉर्म्स, पैट्रियार्कल स्ट्रक्चर, पुअर फैमिली प्लानिंग एंड कंट्रासेप्टिव प्रीवेलेंस रेशियो, चाइल्ड मैरिजेस, इलिटरेसी, चाइल्ड लेबर एंड पॉवर्टी, जेंडर इनइक्वालिटी. ठीक है, पैट्रियार्की जहाँ कह दी तो फिर जेंडर इनइक्वालिटी एक ही बात होगी. लैक ऑफ अवेयरनेस एंड इनएक्टिव रोल ऑफ क्लर्जी क्लास. नाइन्थ पॉइंट है कस्टम्स एंड ट्रेडिशन, सॉरी एम्पावरमेंट, लैक ऑफ वेमेन एम्पावरमेंट, जो नाइन्थ पॉइंट है लैक ऑफ वेमेन एम्पावरमेंट. देखें जो कंसेप्ट है, यही तो डायलमा है कि जो कंसेप्ट है पॉपुलेशन इंक्रीज का वो इस वजह से है कि हमारे पास ब्रेड विनर्स बढ़े. But as we pump more and more people into a country and we keep on adding the numbers into the population figure, the available resources gets reduced and it ultimately leads towards more economic problems and economic misery and unemployment. ठीक हो गया, मेरे ख्याल से काफी है. अब हम आ जाते हैं इसकी तरफ. हाई फर्टिलिटी, इसकी बात हमने कर ली. लो कंट्रासेप्टिव प्रिवेलेंस रेट, तो ये जो है वो बहुत कम है. और उसमें आप जो बात करेंगे वो ये है कि हमारे पास जो कंट्रासेप्टिव हैं वो उनकी अवेलेबिलिटी सिर्फ सरकारी अस्पतालों में है, या बहुत से लोग जो हैं वो उनके लिए वो अवेलेबल नहीं है. जो विलिंग भी हों वो यूज़ करने के लिए, तो उनको हमारे पास एक एटीट्यूड है हमारे पुअर में कि एक बंदे को रोटी की पड़ी हुई है तो वो किस चीज़ को प्रेफर करेगा. वो ये तो नहीं देखेगा कि एक नया बंदा आ रहा है तो उसको रोटी कहाँ से खिलानी. अगर ये बात समझ में आ जाए तो फिर तो बात ही खत्म. तो ये वो नहीं देखते, वो ये देखते हैं कि हम पैसे क्यों लगाएं कंट्रासेप्टिव्स पे. तो और उसमें फिर कंट्रासेप्टिव्स में जो है उसमें सोशल नॉर्म्स हैं, रिलीजियस बिलीफ्स हैं. फिर एक और बड़ा मसला है कि इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में लोगों को मिसकंसेप्शंस होती हैं कि इसके बड़े एडवर्स साइड इफेक्ट्स हैं अगर प्रेगनेंसी रोकी. और अगली बात फिर वो डिसीजन मेकिंग, खवातीन के पास डिसीजन मेकिंग पावर नहीं है. खैर कंट्रासेप्टिव्स यूजली यूज़ करना कोई इतना ट्रेंड नहीं है, मतलब लोग इसके बारे में सोचते ही नहीं है कि क्यों यूज़ करें. अगर बच्चे बढ़ते हैं तो बढ़ते जाएँ. प्रॉब्लम ये है कि फिजिकल रिलेशन एक अलग बात है, तो लोग इस चीज़ में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते कि सिर्फ फिजिकल रिलेशन होना या उसका फिर जो रिजल्ट निकलना है तो उनमें कोई डिफरेंस भी है या नहीं है. तो जस्ट फॉर द सेक ऑफ प्लेजर लोग जो है वो फिर इस चीज़ को मैनेज नहीं कर पाते. तो ये कल्चर भी नहीं है, ये बात नहीं है. अवेलेबिलिटी का भी इशू है कि कंट्रासेप्टिव्स अवेलेबल नहीं है, और फिर कल्चर भी नहीं है उनको उनको कम यूज़ करने का. ये CPR ऑफ पाकिस्तान इज 34.5. COVID-19 फैक्टर, यस COVID-19 आप इसको कह सकते हैं कि इसके इस दौरान भी ये, और ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था. इस दौरान जो कोविड के इम्पैक्ट थे उनमें ये बड़ी वेल टाउटेड बात थी कि पॉपुलेशन का इससे ड्रामेटिक चेंज हुआ है. तो इसको हम लिख लेते हैं. थैंक यू मिस नूर. अगर आप इसको इसको आप ग्लोबली भी लिख सकते हैं और पाकिस्तान में भी आप इसको बात कर सकते हैं फैक्टर्स में. डिक्लाइनिंग मोर्टेलिटी में हम वो ये बात करेंगे कि पोलियो, स्मॉल पॉक्स, मीजल्स ऐसी डिजीजे जो हैं वो रेडिकेट होगी. अर्ली मैरिजेस पे हमने पहले बात कर ली है. प्रेफरेंस टू मेल चाइल्ड, ये बड़ा मसला है कि ये कल्चर का मसला है बहुत सारा, और ये बहुत सारे कल्चर में पाया जाता है. ये जो सिंबल ऑफ ऑनर एंड वो, क्योंकि उससे आपकी फैमिली आगे चलनी होती है और वो सारी बातें, और वैसे हमारे जो सोशल स्टीरियोटाइप्स हैं और हमारा ये जो ये जेंडर्स में जो डिफरेंस है कि एक को सोशल प्रेस्टीज और सोशल ऑनर. ठीक है सनम गुल, ये एक फैक्टर, ये आप लिख लें कंट्रासेप्टिव प्रीवेलेंस रेट 34.5, इसको हम लिख लेते हैं.
थैंक यू फॉर योर इनपुट। 34.5% पोलियो स्मॉल पॉक्स मीजल्स वगैरह इरेडिकेट हुई हैं, और हम इस पे बात कर रहे थे प्रेफरेंस ऑफ मेल चाइल्ड की। प्रेफरेंस ऑफ मेल चाइल्ड की ये मतलब वो जो, क्योंकि सोशल रिकग्निशन दोनों को एक जैसी नहीं है, वरना तो अगर इनको इक्वल समझा जाता ये बड़ी वाजे बात है कि सिर्फ क्या सिर्फ ये वजह है कि एक हर इंसान के अंदर यूनिवर्सली ये बात रखी गई है कि वो चाहे कि मेरे मरने के बाद मेरी नस्ल आगे चले। मेरे ख्याल से हर इंसान के अंदर ये बात कभी भी नहीं है कि वो उसके दिल में इनबॉर्न ये ख्वाहिश हो कि मेरी नस्ल रुके ना, मेरी नस्ल आगे चले। मतलब हर बंदा ये महसूस नहीं कर सकता कि मैं इतना खास हूँ, या कोई इसकी कोई लॉजिक नहीं बनती कि लाजमी हर बंदा ही सोचे कि मेरे बाद मेरे नाम लेने वाले हों और मेरी निस्बत से जो है वो लोग पहचाने जाएं और मेरी नस्ल हो। तो जो दूसरी बात है फिर मेल चाइल्ड की, वो फिर सोशल रिकग्निशन की बात है कि एक मेल, एक जो जेंडर है उसकी सोशल रिकग्निशन नहीं है। तो इस ये, और फिर दूसरी बात कि ये पॉपुलेशन के राइज के फैक्टर्स में इस वजह से बहुत बड़ा फैक्टर है कि ये तकरीबन हर दूसरे तीसरे घर की स्टोरी है। हर घर में एक साहब बहादुर ऐसे ज़रूर होते हैं जिनके बहुत सारे, और हमारे गांव में एक हजरत हैं जो कि हमारे हमसाए हैं, तो उनके इस वक्त तकरीबन जो है वो जो टोटल उनका कुंबा है वो तकरीबन 30-40 के करीब पहुंचने वाला है, और उनकी कोई तकरीबन 5 से 6 बेटियों के आगे बेटियों की औलाद होके उनके भी बच्चे हो गए, यानी कि वो कोई पड़दादा पड़नाना बन चुके हैं। और उन्होंने फिर जाके एक शादी कर ली, उनकी पहले कोई 3 बीवियाँ फौत हो चुकी थी और चौथी बीवी में से फिर एक बेटा पैदा हुआ फाइनली, और फिर वो भी अल्लाह को प्यारी हो गई। अब उनके पास फाइनली कोई 40-50 का कुंबा बनाने के बाद एक बेटा है, तो वो और उनकी अपनी एज जो है वो इस वक्त 70 के करीब है। तो ये जो मेल चाइल्ड है ये हमारे हमारे सोसाइटी में जो बड़ी डोमिनेंट चीज़ है, इसको आप हर जगह हर फैमिली में देख सकते हैं। और अगर ज़रा शर्म महसूस ना करें और ज़रा गहरी निगाह दौड़ें तो आपको अपने खानदान में भी ये बात नज़र आ जाएगी। फिर पावर्टी, उसमें वो ब्रेड विनर्स वाला कॉन्सेप्ट है। इलिटरेसी स्पेशली ऑफ द वुमेन, इलिटरेसी जनरली भी, और उसमें आप वुमेन की स्पेसिफिकली बात कर लेंगे कि उनको अपने इससे मतलब ज़्यादा चाइल्ड बर्थ से उनके हेल्थ इश्यूज़ क्या इमर्ज हो सकते हैं। और फिर ये कि कोई ब्रेक नहीं है, कोई मतलब जो जो फैमिली प्लानिंग है वो आप वो एटलीस्ट ये बता देते हैं कि आपके अगर आप एक बच्चा पैदा करते हैं तो उसके बाद कोई ड्यूरेशन ज़रा होना चाहिए ताकि उसकी आपकी हेल्थ भी ठीक रहे, आपके रिसोर्सेज भी ठीक रहें और उसकी परवरिश वगैरह। तो ब्रेक भी नहीं है, तो औरतों को इन चीज़ों का पता नहीं होता। हाँ, ये रिलीजियस बिलीफ्स में आप इसकी बात करेंगे, जो हमने सेपरेट से लिखा एक पॉइंट, जो रिलीजियस बिलीफ्स कह लें या रिलीजियस कंस्ट्रेंट्स कह लें, रिलीजियस बिलीफ्स लिख लें यहाँ पे। एम्पावरमेंट नहीं है वुमेन की, तो यहाँ पे मतलब ये है कि दे आर कंसीडर्ड टू बी चाइल्ड मेकिंग मशीन्स एंड दे डू नॉट हैव एजेंसी टू डिसाइड फॉर दिस क्रूशियल फैक्टर। और मेरा जिसमें मेरी मर्जी जो स्लोगन था उसमें ये बात भी थी, जो चाइल्ड बर्थ की, कि इसमें औरत की मर्जी भी होनी चाहिए। एंड आई डोंट नो कुछ जो कुछ रिलीजियस बिलीफ्स हैं इस बारे में, मेरे ख्याल से कोई अहदीस हैं अब वो ठीक है या नहीं मुझे ये भी नहीं पता, और उनकी इंटरप्रिटेशन ठीक है ये भी नहीं। उनमें बहरहाल ये है कि इस हवाले से जो है वो मर्द औरत की मर्जी नहीं है, तो जितने बच्चे मर्द पैदा करना चाहे। एम्पावरमेंट ये बड़ा सीरियस इशू है, सो दे कैन नॉट डिसाइड अबाउट दिस बेसिक थिंग्स इंक्लूडिंग चाइल्ड बर्थ। तो आप सब जो ये लेक्चर ले रहे हैं, तो खुदा के लिए आप सब में ये इंसानियत होनी चाहिए। रिलीजियस कंस्ट्रेंट्स, उस ये बात होगी इसको अब आप जहाँ यूज़ कर सकते, आप इसको कंट्रासेप्टिव में बात कर लेंगे, आप इसको नंबर ऑफ चिल्ड्रन में बात कर लेंगे कि ज़्यादा चिल्ड्रन, तो वो कुछ लोग ये भी यूज़ करते हैं। बिल गेट क्या कहते हैं कि इंप्रूविंग हेल्थ इंप्रूविंग वुमेन द पॉपुलेशन ग्रोथ कैन कम डाउन। ऑब्वियसली आपने इन्हीं चीज़ों को, जब हमने सजेशंस देनी है तो आपने इन्हीं चीज़ों को, काजेज़ को ही आपने कहना है कि कंट्रासेप्टिव प्रिवेलेंस जो है ना वो बढ़ाई जाए, इसको प्रमोट किया जाए, जो फैमिली प्लानिंग है इसको इंटीग्रेट किया जाए, फैमिली प्लानिंग को हेल्थ के साथ, डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ के साथ इंटीग्रेट किया जाए। मतलब हर अस्पताल में, हर डिस्पेंसरी में, हर जगह ये दोनों चीज़ें इकट्ठे चलें। वहाँ पे मतलब हर हॉस्पिटल के ये जिम्मा हो, सेपरेट से आपको फैमिली प्लानिंग सेंटर्स भी खोलें, और जो आपके इंस्टीट्यूशन हैं, आपके जो हॉस्पिटल्स हैं तमाम, उनमें इस चीज़ को इंटीग्रेट भी करें और इसको डिसेंट्रलाइज करें। आप इसको जितना गांव के लेवल तक ले जा सकते हैं, ग्रास रूट लेवल तक ले जा सकते हैं, जहाँ पे असल मतलब अनगाइडेड मिसाइल्स की तरह जहाँ पे बच्चे पैदा हो रहे हैं, तो गांव में ये चीज स्पेसिफिकली वहां पे ये अवेयरनेस होनी, जहां पे अवेयरनेस होनी चाहिए वहां पे है ही नहीं, तो इसको डिसेंट्रलाइज किया जाए, ग्रास रूट लेवल तक पहुंचाया जाए, एंड अलॉन्ग विद दैट इंटीग्रेट भी किया जाए आपके हॉस्पिटल्स के साथ। अर्ली मैरिजेस में आप कह सकते हैं कि इस मतलब ये तो आपके पास लॉज मौजूद है कि चाइल्ड मैरिज को तो कम से कम डिस्करेज किया जाए, तो ये जो अर्ली जो मैरिज की एज है उसको थोड़ा बढ़ा दिया जाए। और इसमें आपने जरा लिमिटेड इस वजह से भी रहना है कि फिर वो एक बड़ी बहुत बड़ी डिस्कशन आ जाती है कि आपके इखलाकी इनहतात और माशरे के बहुत सारे मसाइल की वजह भी ये जो देर से शादी है,
आपका जो फैमिली सिस्टम जो डिस्टर्ब जो वेस्ट का फैमिली सिस्टम डिस्टर्ब है उसकी बहुत सारी वजूहत और साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स और इवन आपका रिस्क भी ऐसे बहुत सारे। इस वजह से आपने कहना है कि चाइल्ड मैरिज को डिस्करेज कर दिया जाए एटलीस्ट, ये तो ना हो कि 12 साल की बच्चियों की शादियां कर दी जाए, 14 साल की बच्चियों की शादियां कर दी जाए। जो आपके यहाँ पे एज रखी गई है 18 से 22, जो भी मेरे ख्याल से 18 साल है, तो कम अज कम ये इसकी इतनी सख्त इम्प्लीमेंटेशन हो कि चाइल्ड मैरिज खत्म ना हो। रिलीजियस कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस, ये एक मतलब वो अभी भी आपकी जो ट्राइबल एरियाज हैं तो वहाँ पे ये अभी भी सिंबल ऑफ ऑनर समझा जाता है, और इसको जो है वो, और इसको भी आप रिलेट कर सकते हैं कि ये कस्टम है कि इस मामले में मर्द की मर्जी चलेगी। पॉलीगैमी, अब इसमें आप बड़ा कुछ लिख सकते हैं कि एक तो डिस्कशन ये है कि खवातीन की तादाद ज्यादा है और मैरिज नहीं है तो पॉलीगैमी का कॉन्सेप्ट वैसे भी होना चाहिए। एक ये जो आर्ग्यूमेंट दिया जाता है कि आपकी फिर बच्चियाँ जो है बहुत बड़ी बड़ी उम्रों में घरों में बैठी रहती हैं, तो बजाय इसके कि उनकी बिल्कुल ही शादी ना हो तो किसी अच्छे इंसान से जो एक अच्छा कमाता भी है और अच्छा इंसान भी है जो उनको मैनेज कर सकता है उनको, तो उसके साथ फिर दूसरी शादी ही सही, लेकिन ये बेहतर है कि, तो इस वजह से भी पॉलीगैमी होती है। और कुछ लोग माशाल्लाह वैसे ही शौकिया शौकिया ही चार चार, तो अगर तो आप पाकिस्तान से हट के ये पठानों की बात कर लें कुछ, यानी कुछ खास सोसाइटीज़ कुछ खास एथनीसिटीज़ के लोग, और उधर से हट के फिर आप अगर मिडल ईस्ट में बात करें तो वहाँ पे तो माशाल्लाह वहाँ पे तो चार का फिगर पूरा करना वैसे ही इस्लाम का एक समझा जाता है, जो कि कतन नहीं है। रेफ्यूजीज, एक ये पॉइंट कि कुछ सोसाइटीज ऐसी हैं जहाँ पे पॉपुलेशन के राइज की बहुत बड़ी रीज़न, या पॉपुलेशन जो अनसस्टेनेबल हो गई है वहाँ की पॉपुलेशन, या जो ओवर पॉपुलेशन होगी उसकी रीज़न रेफ्यूजीज के, हमने वी आर होस्टिंग मिलियंस ऑफ रेफ्यूजीज, एंड दैट इज द केस ऑफ टर्की, दैट इज द केस ऑफ पाकिस्तान, बांग्लादेश हु हैव अलाउड अ लॉट ऑफ बर्मीजियन मुस्लिम्स, वो क्या नाम है उनका जो बर्मा से मुसलमान रोहिंग्या, so many Rohingyas are residing in Bangladesh, तो ये एक population के rise की वजह refugees भी, causes हमने देख लिए। आप सब लोग impacts से बड़ी अच्छी तरह वाकिफ हैं, so I'm not going deep, आपके पास facts भी मौजूद हैं, so let's just write the impacts, आप लोग भी लिखिए मैं भी लिखता हूँ। बड़े बड़े इम्पैक्ट्स लिखते हैं जो कि एक्चुअली चैलेंज है। क्या कहते हैं बच्चे, वाटर वाटर हमने नहीं लिखा। अच्छा ये जो जो लोग बात करते हैं ना स्कार्सिटी ऑफ रिसोर्सेज की, तो चूंकि जो रिसोर्सेज हैं वो अगर आप रिसोर्स की बात करते हैं तो उसमें सारी बात ही कवर हो जाएगी, इस वजह से आपने रिसोर्सेज को अलग कर लेना है। आप वाटर एक बड़ा स्कार्स रिसोर्स है और ये बड़े बड़े मसाइल में आएगा, इसको ऊपर ऊपर आपने मैंशन करना है। वाटर की बात कर लेंगे, लैंड की बात कर लेंगे, फिर ये इम्पैक्ट्स की लिस्ट बड़ी लंबी है। साल के तौर पे आप एजुकेशन की बात कर सकते हैं, एक सेकंड दीजिएगा मुझे।
ओके जी, मेरे ख्याल से काफ़ी हैं, बाकी आप फिर पेपर्स में लिखें, उनमें कंपलसरी पेपर्स बाकी जो हैं उनमें लिख लें तो ठीक है। यहाँ पे आप लोगों का मैं इनपुट नहीं पढ़ सका क्योंकि मीटिंग एंड हो गई थी। चलिए आप मुझे ये बता दें कि कोई बात इंपॉर्टेंट बात मिस तो नहीं होगी। क्लाइमेट चेंज, पावर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, गवर्नेंस, डेमोक्रेसी, वॉर, कंपटीशन, पेंडेमिक्स, फूड इनसिक्योरिटी, एनर्जी क्राइसिस, अर्बनाइजेशन, वाटर क्राइसिस, लैंड अवेलेबिलिटी, एजुकेशन, हेल्थ, इकॉनमी, कोई इंपॉर्टेंट बात रह गई है जो आप लोगों में से किसी ने मेंशन की हो दैट आई हैव स्किप्ड? बताएं। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को हम गवर्नेंस में शामिल करेंगे फॉर और इसको हम सॉरी हम इसको डेमोक्रेसी में शामिल करेंगे। वैसे तो इसको गवर्नेंस और डेमोक्रेसी दोनों में शामिल किया जा सकता है, लेकिन गवर्नेंस में या आपकी मर्जी, आप इसको गवर्नेंस में शामिल कर लें और डेमोक्रेसी में आप वैसे कह लें कि डेमोक्रेसी वैसे ही एज ए सिस्टम ही जो है वो एक ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम है जो ज़्यादा लोगों के लिए सूटेबल नहीं है। पॉपुलेशन मेंटेन होनी चाहिए, इसमें पॉपुलेशन थोड़ी होनी चाहिए, एंड दैट इज़ वाई ज़्यादातर जो डेमोक्रेसीज हैं वहाँ पे पॉपुलेशन कम है, क्योंकि वहाँ पे जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन होगी हाँ बिल्कुल वेलफेयर चैलेंजेस होंगे, बिल्कुल बहुत स्ट्रांग पॉइंट है ये। तो फिर वो डेमोक्रेसी तो ट्रू स्पिरिट में रहेगी ही नहीं, क्योंकि अगर वो लोगों को के वेलफेयर के लिए काम नहीं कर रही कर पा रही। और गवर्नेंस में ये होगा कि और फिर कंसेंसस बिल्डिंग बड़ी बड़ी मुश्किल हो जाती है, अगर लोग ज़्यादा से ज़्यादा हो तो उतनी पॉलिटिकल डिविजन्स एंड डिस्कॉर्ड्स होंगे और उतनी पॉलिटिकल ओपिनियंस हो जाएंगी और फिर उनको किसी एक जगह पे वो एक इंस्टेबिलिटी ही रहेगी, तो उससे मसाइल होंगे फिर डेमोक्रेसी के लिए। तो क्लाइमेट चेंज होता है, इससे इम्पैक्ट्स में आपने देख लिया, जितने ज़्यादा लोग उतना, और आपने देखा कि ये ह्यूमंस का राइज जो हुआ है उसी वजह से, मतलब इस पे तो 98% तकरीबन जो साइंटिस्ट्स हैं, तकरीबन 98% साइंटिस्ट्स का ग्लोबली इस बात पे कंसेंसस है कि जो मॉडर्न क्लाइमेट चेंज है दैट हैज़ बीन कॉज्ड बाय द ह्यूमन एक्टिविटी। कोई 1-2% हैं जो कहते हैं कि ये नेचुरल फिनोमेना, बाकी सारे कहते हैं कि क्लाइमेट चेंज इज द प्रोडक्ट ऑफ ह्यूमन कॉजेस। पॉवर्टी बड़ी नेचुरल सी इसकी काज है, अनएम्प्लॉयमेंट जितने ज़्यादा लोग हैं, जैसा कि हमने एक फिगर देखा भी कि आप उतनी ज़्यादा, आपको जितने ज़्यादा लोग आ रहे हैं आपने उनको मार्केट में एब्जॉर्ब करना है, सो यू नीड टू क्रिएट जॉब्स फॉर देम, एंड इफ अ स्टेट फेल्स टू क्रिएट जॉब्स फॉर एवर इंक्रीजिंग पीपल ऑफ अ स्टेट तो फिर अनएम्प्लॉयमेंट इज अ नेचुरल इज लॉजिकल इनएविटेबल लॉजिकल आउटग्रोथ ऑफ दिस पॉपुलेशन राइज एंड दैट इज इनएविटेबल। फिर गवर्नेंस और डेमोक्रेसी की बात होगी, कंपटीशन से फिर ना सिर्फ इंटरनली बल्कि एक्सटर्नली इट मे लीड टुवर्ड्स द वॉर। पेंडेमिक्स आप देखें कि ये जो पॉपुलेशन जितनी ज्यादा होगी उससे पॉपुलेशन जो पेंडेमिक्स है वो उतनी ज्यादा फैलेंगी, और इसमें एक ये भी आर्ग्यूमेंट है कि अ लॉट ऑफ पेंडेमिक्स एक्चुअली हैव बीन ट्रांसफर्ड टू ह्यूमंस थ्रू द एनिमल्स, एंड ड्यू टू राइज ऑफ पॉपुलेशन द वाइल्ड लाइफ इज गेटिंग डिस्टर्ब एंड ड्यू टू डिफॉरेस्ट्रेशन एंड एज ह्यूमंस हैव स्टार्टेड टू ग्रैब द लैंड अवेलेबल इन द एनवायरमेंट। So in this process of grabbing land and deforestation, human have come into contact with the animals. So usse bhi jaise jaise animals se contact zyada hua hai to usse bhi pandemics badhi hai, aur when the pandemics are on increase, the more the humans, the more they spread, aur usse jo global disasters ki taraf hum jate hain. फूड इनसिक्योरिटी बिल्कुल, और इसमें आप बात कर सकते हैं कि इसमें अब मैंने ये सारी चीज़ें आपको नहीं लिखवा सकता, लेकिन आप बड़ी खूबसूरती से इनमें इफेक्ट्स के साथ चल सकते हैं कि इस वक्त ग्लोबली कितने लोग जो है वो फूड इनसिक्योर हैं, वो आपको मिल जाएगा 30% के 50% लोग हैं जो दैट आर ग्लोबली अगर देखा जाए तो दैट आर सफरिंग द क्राइसिस ऑफ फूड, तो फूड अवेलेबिलिटी। तो फिर आगे आप पाकिस्तान में, फिर आप जो है कंटिनेंट वाइज बात कर सकते हैं, फिर आप अपने एक कंट्री में किसी कंट्री में मिसाल देके आप कि वो इलाके जहाँ पे ड्राउट्स हैं, जहाँ पे एग्रीकल्चरल एक्टिविटी इतनी ज़्यादा नहीं है, तो वहाँ पे फिर फूड पॉपुलेशन राइज से फूड इनसिक्योरिटी मजीद ज़्यादा हो जाएगी। एनर्जी क्राइसिस, इसमें आप पाकिस्तान के लिए आपके पास बड़े फैक्ट्स हैं और आप इसमें वो देख सकते हैं कि कंजम्पशन ही जब ज़्यादा हो जाएगी एनर्जी की तो क्राइसिस नेचुरल सी बात है, और ये आपके एनर्जी क्राइसिस में आपके जो पॉपुलेशन है वो एक बहुत बड़ी थ्रेट है। अर्बनाइजेशन, अर्बनाइजेशन का जो इस वक्त रेट है एट रेट ऑफ 3% पाकिस्तान में, अर्बनाइजेशन पाकिस्तान में 3%, और ये जो है वो साउथ एशिया में हाईएस्ट है, हाईएस्ट इन द साउथ एशिया। अर्बनाइजेशन से फिर, अर्बनाइजेशन इज अ डिटेस्टेबल थिंग, इट इज अ कंडेमनेबल थिंग बिकॉज ऑल द प्रॉब्लम्स दैट वी हैव ऑब्जर्व्ड दैट वी हैव सीन इन पॉपुलेशन एक्सक्लूजन, तो इसका दूसरा नाम आप यूं कह लें कि अर्बनाइजेशन है, क्योंकि जब एक सिटी में ये तमाम मसाइल जो हमने मेंशन किए हैं जब अर्बनाइजेशन होगी तो एक सिटी की रिसोर्सेज और लोगों को होल्ड करने की जो कैपेसिटी है वो सबसे पहले डिप्लीट होती है। तो ये जो ट्रेंड है अर्बनाइजेशन की तरफ ये अगर बढ़ता जाएगा तो ये लॉ एंड ऑर्डर और इंस्टेबिलिटी और डेमोक्रेसी और ये सारे क्राइसिस जो हैं वो हमें सिर्फ एक शहर में देख नजर आएंगे। आप किसी एक बड़े शहर के हालात देख लें तो आपको ये सारे मसाइल नजर आएंगे। इस वजह से अर्बनाइजेशन जो है वो एक ड्रेडफुल
थिंग है। तो अर्बनाइजेशन इस जो है वो पॉपुलेशन, जब आपकी हर तरफ पॉपुलेशन बढ़ रही है, गांव में पॉपुलेशन बढ़ रही है वहाँ, तो वहाँ पे लोग उनको एजुकेशन हेल्थ बेसिक फैसिलिटीज के लिए अल्टीमेटली शहरों का रुख करना पड़ता है। वाटर क्राइसिस एक बहुत बड़ा सीरियस चैलेंज है और इस पर हमारा हमने देखा कि ये और आप सब लोग वाकिफ हैं इससे। तो लैंड अवेलेबिलिटी का भी इशू इससे हो जाता है, इसको आपने शामिल करना है अगर आप इस पर लिखना चाहें तो लिखें। नहीं, ये पाकिस्तान की है, मैंने बताया पाकिस्तान में जो ऑर्गेनाइजेशन है का पैटर्न है वो ग्लोबली तो कम है, इस वजह से कि वो अपने जो स्टेट है जो अपने रिसोर्सेज को डेवल्यूश डिवॉल्व करती है ग्रास रूट लेवल तक, तो वहाँ पे हेल्थ और एजुकेशन ये जो बेसिक नीड्स हैं वो हर जगह पे, गांव के लेवल पे भी, टाउन के लेवल पे भी अवेलेबल, तो इस वजह से लोगों को फिर बड़े सिटीज में मूव नहीं करना पड़ता और वहाँ पे फिर बड़े प्लान सिटी होते हैं और एक लिमिट से ज़्यादा जब आबादी बढ़ने लगती है तो वो नए शहर आबाद करते हैं। और आप अगर ज़्यादा लोग पैदा कर रहे हैं तो आप एक अनपढ़ एक जाहिल कौम पैदा कर रहे हैं, एजुकेशन जो है उतनी उस लेवल की नहीं है, और चूंकि पावर्टी है तो हर बंदा एजुकेशन प्रिफर भी नहीं करता, तो उससे क्या होगा कि कभी भी आप एजुकेशन के उस स्टैंडर्ड की तरफ नहीं जा सकते जो कि 99% 90+% जो एजुकेशन है बहुत सारे स्टेट्स में, वो इसी वजह से है कि वहाँ पे लोग ही ज़्यादा हैं, वो ना सिर्फ उनको एजुकेट कर सकते हैं बल्कि उनकी एजुकेशन की क्वालिटी भी अच्छी है। तो ये चीज़ यहाँ पे एबसेंट होगी जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग हैं, वहाँ पे स्टेट के पास जब और हज़ारों चैलेंजेस हैं तो फिर एजुकेशन वुड बी अ कैजुअलिटी एंड एजुकेशन वुड बी सेक्रीफाइस्ड एट द अल्टर ऑफ अदर बेसिक थिंग्स। मतलब जब लोग वैसे भूख से मर रहे हैं तो दैट देन एजुकेशन वॉन्ट बी अ प्रायोरिटी, देन फूड वुड बी अ प्रायोरिटी। तो हेल्थ इशूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं और फिर ये है कि जो गवर्नमेंट है वो इट कैन नॉट कैटर फॉर द नीड्स ऑफ ऑल पीपल इन द सोसाइटी, द हेल्थ नीड्स, और इकानमी आपकी इकनॉमिक ग्रोथ अच्छी नहीं होती। फ़ायदे मैंने आपको तीन लेक्चर के स्टार्ट में बता दिए थे, अगर आपको कोई और भी फायदे मिलते हैं तो ज़रूर लिखिए। और चूंकि अगर इस किस्म की डिस्कशन आती है कि पॉपुलेशन जो है वो एक डेमोग्राफिक डिवाइडेंड है या थ्रेट है, एक एसेट है या लाइबिलिटी है, आप देखें कि वर्क फोर्स, आप उसमें अगर डेवलपमेंट में बात करें तो ये वर्क फोर्स आपकी बढ़ाती है एजुकेशन, और यही वजह है आपकी वर्क फोर्स बढ़ाती है, और यही वजह है कि चाइना ने अब अपनी वन चाइल्ड पॉलिसी जो है वो डिस्कार्ड कर दी है। एंड दिस इज ऑल्सो प्रॉब्लम फॉर जापान एज वेल, कि वहाँ पे जो एजिंग पॉपुलेशन है वो इतनी ज्यादा होगी, वो मरते ही नहीं है जापानीज, मतलब वहाँ पे एवरेज एज जो है वो कुछ 70-80 के करीब है मेरे ख्याल से, तो वो लोग जो है वो मरते नहीं है। जाते नहीं रहे, ओके बैठ जाओ, वहाँ पे लोग मरते नहीं है, तो एजिंग पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो रही है, और एज कम्पेयर टू दैट उन सभी कंट्रीज ने अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की पॉलिसीज बनाई हुई हैं, तो उनके पास वर्कफोर्स अवेलेबल नहीं है। तो फिर इस वजह से अब चाइना ने, आप ये डिस्कशन कर सकते हैं कि चाइना ने वन चाइल्ड पॉलिसी इसी वजह से डिस्कार्ड कर दिया है कि अल्टीमेटली वो जब उनके पास वर्कफोर्स कम होगी या अवेलेबल नहीं होगी तो वो अपनी डेवलपमेंट नीड्स को पूरा नहीं कर सकते। तो ये आप जो अगर काउंटर पर्सपेक्टिव का थोड़ा सा टच देना चाहें, उसको कुछ पॉइंट्स मेंशन करना चाहें, तो आप उसमें ये मेंशन कर सकते हैं। और सजेशंस में अब मैंने आपको बता दिया, हमने कुछ सजेशन साथ साथ काजेज के साथ डिस्कस भी कर ली। मिस्टर आमिर कहते हैं बट सर जापान वाले टाइफून या हरिकेन से मर जाते हैं इन अनयूजुअल वे। ठीक है, सो अब आपके इस पॉइंट से मैं क्या समझूं, वहाँ पे जो उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी है जापान की वो बहुत ज़्यादा है। तो हमने देखा कि पॉपुलेशन राइज करने के फैक्टर्स देखे, इसके इम्पैक्ट्स देखे बहुत सारे, इसकी काजेज देखी और इसकी कुछ इंपॉर्टेंस भी देखी, और हिस्टोरिकली देखा कि किस तरह लोगों के, डिफरेंट लोगों के क्या व्यूज़ थे अबाउट पॉपुलेशन, और उसमें कुछ हमने फिलासफर्स को मैंशन किया और सजेशन की तरफ आए कि किस तरह, और सजेशन मैंने आपको कुछ साथ डिस्कस किए हैं, बाकी आप देख लें कि जो काजेज हैं कुछ बड़ी प्रैक्टिकल सजेशन दे दें, और बाकी वही सजेशन जो प्रैक्टिकल सजेशन हमेशा वो होती हैं जो पॉलिसी लेवल पे हों, गवर्नमेंट की तरफ से हों। तो गवर्नमेंट की तरफ से आप कहें कि फैमिली प्लानिंग को एक ये सेपरेट पॉइंट बनाए और उसके बाद इंसेंटिवाइज किया जाए इस चीज़ को, क्योंकि इंसेंटिव्स ऑन द पैटर्न ऑफ चाइना एंड सम अदर डेवलप्ड कंट्रीज़, कि ये है कि अगर आपके बच्चे जो है वो एक फैमिली बच्चे कम पैदा करती है तो उसको टैक्स इवेजन मिले, उनकी एजुकेशन फ्री हो, या उसको कोई आप स्टिपेंड दे देंगे जिसके फर्ज करें एक या दो बच्चे उनको स्टेट की तरफ से इतने पैसे मिलेंगे एनुअली या मंथली, तो इस तरह की आप इंसेंटिव्स दे सकते हैं उनको। नूर ने हमें जो है वो बहुत एक लॉन्ग लिस्ट ऑफ सजेशंस दी है, बहुत बहुत शुक्रिया नूर। इंटीग्रेशन ऑफ फैमिली प्लानिंग विद हेल्थ डिपार्टमेंट्स, बिल्कुल ठीक हो गया। बिल्डिंग नेशनल नैरेटिव थ्रू पॉलिटिशियंस एंड क्लर्जी, ये बहुत अच्छा हो गया। इंक्रीजिंग कंट्रासेप्टिव रेशियो, काउंटरिंग अर्ली मैरिजेस, मैस अवेयरनेस कैंपेन्स थ्रू मीडिया एंड सिविल सोसाइटी, वुमेन एम्पावरमेंट बाय इंक्रीजिंग देयर डिसीजन पावर्स, थॉरो एजुकेशन, बिल्कुल ठीक हो गया। मेक स्ट्रिक्ट लॉज एंड देयर इम्प्लीमेंटेशन रिगार्डिंग चाइल्ड लेबर, चाइल्ड लेबर इज अनदर फैक्टर, वो जिसमें उन्होंने पॉवर्टी में बात की थी, बिल्कुल ठीक हो गया।
और रिड्यूस पावर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट थ्रू इनोवेटिव स्टेप्स, एस्टेब्लिशिंग गुड गवर्नेंस एंड इंसेंटिव्स। आपने अगर ये पहले ही मेंशन कर दिए होते तो चुप करके हम जो है वो बता देते सबको और मुझे इतना बोलना ही ना पड़ता। थैंक यू वेरी मच फॉर दिस कॉम्प्रिहेंसिव एडिशन, मेरे ख्याल से काफ़ी है और हम बात को पूरा कर लिया हमने। आप सब अपना ख्याल रखिए, फी मानिला, ऑल द बेस्ट फॉर योर इंडेवर्स।